अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, टेक्निकल सालिम में स्वागत है आपका। दोस्तों आज मैं बताऊंगा कि सैमसंग कीपैड मोबाइल में आप बीप साउंड को ऑफ़ कैसे करें। अगर आपका ये बीप साउंड जो है, देखिए मोबाइल आप यूज़ करेंगे तो जो साउंड देता है ये आप कैसे ठीक करेंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, मोबाइल को पहले ओके पर दबाना है, फिर आपको यहाँ नीचे सेटिंग पर आपको आना है। सेटिंग पर ओके पे दबाएंगे तो प्रोफाइल्स आएगा, प्रोफाइल्स पर ओके पे दबाएंगे, फिर यहाँ नॉर्मल पर जब आएंगे तो यहाँ इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। फिर ऐसे सेव और एडिट आएगा, आपको एडिट पर आना है, फिर से ओके पर दबाना है, फिर आपको ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। फिर आपको एकदम नीचे आना है, नीचे आएंगे तो ये देख सकते हैं कीपैड टोन बीप, इस पर आपको ओके पर दबाना है। ओके पर दबाएंगे तो बीप एंड म्यूट, आपको म्यूट पर लाकर ओके पर दबाना है। तो ये देखिए आपका मोबाइल का जो साउंड है बीप साउंड ये चला गया है। तो ऐसे आप बीप साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा तो अपने दोस्तों को शेयर जरूर करना। तो फिर मिलेंगे इंशाल्लाह अगले नए वीडियो के साथ।